شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین ہم لوگ رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے میں آخری عشرے میں ہیں جیسے جیسے دن کم ہوتے جاتے ہیں ایک مومن کا دل افسوس کرتا جاتا ہے حزین غمگین ہوتا ہے کہ رمضان اس سے رخصت ہو رہا ہے لیکن ہم مسلمانوں کی حالت ایسی ہے جتنی تعداد مسجد میں رہتی ہے اس سے دگنی تعداد مسجد کے باہر ہوتی گلیوں میں بازاروں میں دکانوں میں چائے خانے میں یعنی احساس نہیں ہے کہ رمضان المبارک کا یہ مہینہ گزر رہا ہے خاص کر یہ راتیں جو لیلۃ القدر کی راتیں ہیں لیلۃ القدر کی تلاش جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا عشرہ اللہ کے نبی نے پورا اعتکاف کیا پہلے 10 دن بعد میں دوسرے 10 دن بھی اعتکاف کیا تیسرے 10 دن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل نے آ کر بتایا کہ اللہ کے نبی جس لیلۃ القدر کی تلاش میں آپ اعتکاف کر رہے ہیں وہ تیسرے 10 دن میں ہے تو جس رات کو پانے کی تگ و دو اللہ کے نبی نے کی پہلا عشرہ پورا اعتکاف دوسرا عشرہ پورا اعتکاف تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بتلایا کہ یہ رات اتنی اہمیت والی ہے اسے ایسے ویسے گلیوں میں بیکار باتوں میں گزارو نہیں اس رات کو تلاش کرو جو لیلۃ القدر خیر من الف شہر تو اسی لیے آپ تمام سے میں کہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں خاص کر وہ دعا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چہیتی بیوی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بتلایا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی اور اس دعا کو آپ اپنے دوستوں سے بھی شیئر کر سکتے ہیں جو معصیتوں میں ہیں گناہوں میں ہیں خطاؤں میں ہیں پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کس کی خطائیں اس دعاؤں کے بدولت معاف فرما دیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو یہ توفیق دی کہ اللہ کے اس گھر میں ہم موجود ہیں چلتے ہیں ہم اپنی بات کی طرف ہم نے ہجرت کی باتیں ہمارے ساتھ تھیں ہم نے کل کے درس میں سنا کہ کیسے ایک خاتون نے اللہ تعالیٰ کی دین کے خاطر ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا مکے سے نکلی اور مدینہ پہنچی تو صرف دین کے خاطر یہ صعوبتیں انہوں نے اٹھائی اس کے بعد ہم نے صہیب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے پڑھا انہوں نے اپنا سارا مال چھوڑ دیا مکے والوں سے کہا ٹھیک ہے اگر تم مال لینا چاہتے ہو تو مال لے لو مجھے مدینہ جانے دو میں مدینہ جاؤں گا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ صہیب نے بہت نفع کمایا اللہ کے لیے اپنا مال چھوڑ دیا دوستو عزیزو یہ سب ساری چیزیں ہیں مجھے بھی بڑی خوشی ہوتی ہے میں جب نوجوانوں کو دیکھتا ہوں کہ بہت ساری ایسی کمپنیاں جو ان کو کسی ایسی جگہ لے جانا چاہتی ہیں جو حرام ہے تو جاب چھوڑ دیتے ہیں بولتے ہیں کہ ایسے جاب کی مجھے ضرورت نہیں جس میں سود ہو جس میں حرام کی آمیزش ہو میں چھوڑ دیتا ہوں مجھے ضرورت نہیں تو ہمیشہ ہماری پہلی ترجیح دین ہوتی ہے اس کے بعد ایک اور چیز ہمارے ساتھ ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آپ نے اس سے پہلے سنا ہوگا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب مسلمان ہوئے تو صحابہ اکرام کو بڑی ہمت آئی اور صحابہ اکرام نے کہا کہ جب تک عمر مسلمان نہیں ہوئے ہم لوگ چھپے چھپے عبادت کرتے تھے لیکن عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو صحابہ اکرام نے اس زور سے نعرہ تکبیر مارا کہ مکے کی وادیاں دہل اٹھی گونج اٹھی لوگ سمجھ گئے کہ شاید کوئی انہونی ہوئی ہے بعد میں معلوم ہوا کہ عمر فاروق مسلمان ہوئے رضی اللہ عنہ عمر فاروق مسلمان ہوئے عیاش بن ابی ربیعہ اور ہشام بن عاص بن وائل یہ تین آدمی
आपस में तय किया कि फुला जगह सुबह जमा होंगे, वहीं से मदीने हिजरत को जाएगी। हमेशा याद रखें, अल्लाह पर तवक्कुल अलग चीज़ है, असबाब अलग चीज़ है, प्लानिंग अलग चीज़ है। आप बोले नहीं भाई अल्लाह पर भरोसा, भाई मुझे, मैं क्या अभी नहीं पैसे वहाँ फेंक डालता हूँ, मोबाइल उधर रख डालता हूँ, बाइक को चाबी से लगाता नहीं, अल्लाह पर भरोसा भाई मुझे। अब उसे क्या बोलेंगे हम? पागल बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पागल बोलेंगे ऐसे आदमी। अल्लाह पर भरोसा अलग चीज़ है, लेकिन असबाब और प्लानिंग मनसूबाबंदी अलग चीज़। आप अल्लाह पर तवक्कुल रखिए लेकिन मंसूबा बंदी कीजिए। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मंसूबा बंदी की, अपने दोस्तों से कहा कि देखो फुला जगह हमको एक गैदरिंग पॉइंट, उन्होंने कहा यहां जमा होना है, यहां से हम हिजरत के लिए निकलेंगे। तो कहते हैं कि हजरत उमर और अय्याश तो वक्त मुकर्रा पर आ गए, तीनों में से दोनों पहुंच गए, लेकिन हिशाम जो थे वह घर वालों ने उनको पकड़ लिया, वो कैद कर लिए गए। तो फिर जब ये दोनों हजरात मदीना पहुंचकर कुबा में उतर चुके तो अय्याश के पास अबू जहल और उसका भाई हारिफ पहुंचे। एक साहब तो हिशाम तो कैद में हो गए, और इनके साथ उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जो आए थे अय्याश, तो उनके पास अबू जहल आया। अबू जहल का काम ही ये था, कौन मुसलमान होते, किसे सताना, किसे तंग करना, ऐसे कुछ लोग होते हैं उनका काम धंधा ही होता है कि कहाँ फसाद फंसाना, किसको बुरा भला बोलना, कुछ इसी टाइप के होते हैं। तो अबू जहल भी इसी टाइप का था। अबू जहल और उसका भाई हारिस पहुँचे तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जो साहब आ गए थे उनके उनको ले जाने के लिए अबू जहल और उसका भाई हारिस पहुँचे। तीनों की माँ एक थी, तीनों की माँ एक थी का मतलब अबू जहल, अय्याश, हारिफ, इन तीनों की माँ एक थी। हिशाम, इन तीनों की माँ एक थी, मतलब अबू जहल और हारिफ और अय्याश तीनों की माँ एक थी। तो तीनों ने कहा कि चलो अम्मी तुमको बुलाती हैं। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ वो हिजरत करने वाले थे। देखिए कैसा लोग ब्लैकमेल करते, जैसे निखे के वक्त ब्लैकमेल करते, नहीं एक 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 नौजवान चाहता उन्हें ये नहीं पहनना, क्या बोलते हो निखे में पहन देना फूला का सहरा, पहले वो अंदर से खबर आती, देख बा तू नहीं पहने कि मैं शादी से चल जाऊंगी, पहले कौन बोलती, नानी की दादी की बोलती। अब उन्हें क्या करेगा बेचारा, अच्छा दादी के दिल रखने का उससे पहन लेता। उसके बाद फिर इमाम जामिन का पट्टा अलग बनते से, उसके बाद फिर मुसल आता, उसके बाद फिर मुर्गी आती, ये सब कौन बोलते सो, वो घर में रहते नहीं बुजुर्गा, वो लोगों की तरफ से बात आती। खैर उनके ज़माने में इल्म नहीं था, जहालत थी, नादानी थी, अब तो इल्म है, अब तो रोशन ख्याल लोग हैं, स्मार्ट लोग हैं, लेकिन स्मार्ट लोग भी इन लोगों के सामने क्या होते हैं, उनका स्मार्ट चला जाता। तो यहाँ भी इससे जैसे वो आया अबू जहल, क्या किया देखिए, अबू जहल ने आकर कहा, अय्याश से कहा जो हजरत उमर के साथ हिजरत करना चाह रहा था, कुबा तक आ गए थे, तुम्हारी माँ ने नजर मानी है, कई की नजर मानी, जब तक वो तुम्हें देख न लेगी सर में कुंगी नहीं करेगी। जो साहब उमर के साथ जा रहे थे हिजरत करने, अबू जहल और एक भाई को लेकर आ गया, देख बा तू जानो को मदीना, तेरी माँ ने नजर मानी है, तुझे देखे तो चुनो सर में कुंगी करेंगे और धूप में जाकर बैठ जाएंगे, छाव में आएंगे से नहीं, तुझे देख को तेरे अहंकार ठंडे हुए तो चुनो आगे सो। तो अब ये सुनना था, ये जैसे ही सुनना था अय्याश की माँ को, तो नहीं जो बेटा थे उनको तरस आ गया अपनी माँ पर। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, हजरत उमर तो उमर थे, हजरत उमर समझ गए कि माँ का नाम लेकर इनको ब्लैकमेल कर रहे हैं। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अय्याश तुम हिजरत करने के लिए निकले हो मेरे साथ, ये लोग सिर्फ तुम्हारे दीन से फितने में उबतरार करना चाहते हैं, होशियार रहो, कोई बात नहीं है, तुम्हारे अम्मी के सर में जुआ पड़े तो उन्हें कंगी कर लेते हैं। क्या अभी डरो ना को, कैसे कहा उमर रजी अल्लाह तआला ने, देखिए उमर रजी अल्लाह तआला ने कहा कि अल्लाह की कसम अगर तुम्हारी माँ को जुओं ने तकलीफ पहुंचाई तो वो कंगी कर लेगी।
और उसे मक्के की जरा कड़ी धूप लगे तो वो साये में चले जाएगी, लेकिन तू हिजरत के लिए निकले हैं, मेरे साथ आओ। कौन बोल रहे हैं? हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु। मगर अय्याश ना माने, उन्होंने अपनी मां की कसम पूरी करने के लिए उन दोनों के हमराह निकलने का फैसला कर दिया। कितने लोग मेरे पास आते हैं, घर में जो मां होती है वो किसी की सास भी होती है। नहीं, मां की कोशिश क्या होनी चाहिए? बेटी बहु हंसी खुशी जीना। नहीं, लेकिन कुछ माएं हमेशा क्या कि किरकिरी कर ले कुरते, हाँ, घर की बहू परेशान ऐसी मां से। बेटा पूरा मां की बात को वही इलाही मानता, अम्मा बोले मेरे तच, मेरी अम्मी कैसा बोली वैसा। मां है, चंद दिन है आपकी जिंदगी में, लेकिन तुम्हारी आखिरी सांस तक कौन चलेगी? तुम्हारी बीवी। बीवी का भी हक देना नहीं, लेकिन अम्मी बोलो, अम्मी ऐसा बोले, अम्मी ऐसा करे। अम्मी का पल्लो ही पकड़ना था तो शादी क्यों किया रे बेचारे? अगर तू अम्मी का ये था, अम्मी कहते कि अम्मी की बात ना माने, लेकिन अम्मी का हक अम्मी को दे, लेकिन माँ का बीवी का हक बीवी को दे। इसकी बात सुनकर उस पर जुल्म नहीं होना, माँ की बात सुन के बीवी पर जुल्म नहीं होना। ऐसा बहुत सारे जगहों पर हम देख रहे हैं। ऐसी माओं से हम कहते हैं जो किसी बहू की सास हैं, वो अल्लाह से डरें, वो अल्लाह से डरें। सिर्फ तुम्हारी वजह से बेटा उसकी बीवी पर जुल्म करता है तो अल्लाह आपसे हिसाब लेगा, अल्लाह ताला के पास आपको हिसाब देना पड़ेगा। तो यहां मां की मोहब्बत में अय्याश ने क्या कहा? नहीं नहीं, मां की कसम पूरी करने के लिए कहा कि अबू जहल के साथ वापस जाएंगे। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अच्छा ठीक है, तुम मेरे साथ आना नहीं चाहते हो हिजरत के लिए, तो ऐसा करो कि मैं एक ऊंटनी देता हूं, ये ऊंटनी बड़ी तेज दौड़ती है, अगर तुम इन दोनों के साथ जा रहे हो, अबू जहल के साथ रिटर्न जा रहे हो, अभी मक्का वापस जाओगे, तो जब भी इन दोनों से जरा भी शक आ जाए तो फौरन ये ऊंटनी पर बैठकर वापस आ जाना। रास्ते में अबू जहल तो अबू जहल था, अबू कहां से कितना रास्ता है, खुबा से फिर वापस, खुबा तक आ गए थे, खुबा से वापस मक्का जा रहे। रास्ते में अबू जहल ने कहा कि भाई मेरा ये ऊंट बड़ा सख्त निकला, जाता नहीं फास्ट, तुम जरा अपनी ऊंट मुझे दो। तो इनका ऊंट भी ले लिया, और ऊंट जैसे ही देने के लिए नीचे उतरे, दोनों ने मिलकर इनको रस्सी से बांध दिया, वापस मक्का लेकर चले गए। तो अकेले हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन हिजरत करके मदीना पहुंचे, और जैसे यहां लिखते हैं कि अब सिर्फ मदीने में मक्के में ऐसे लोग रह गए थे जिन्हें मुश्रिकीन ने जबरदस्ती रोक रखा था। इन दोनों हजरात में से हजरत अली और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हुमा, ये दोनों भी मक्के में थे, और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के नबी ने रोक रखा था कि अल्लाह ताला इजाजत देगा तो मेरे साथ आप हिजरत के लिए निकलेंगे। सही बुखारी में उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे मुकाम हिजरत दिखलाया गया है, मैं मक्का छोड़कर हिजरत करूंगा, वहां खजूर के दरख्त हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही दिखलाया गया। तो कहते हैं जब ये सारे काम चल रहे थे तो मक्के के लोगों ने, जो कुरैश थे, एक जगह का नाम था दारुन नदवा। नदवा कहते हैं पार्टी हाउस, यानी बहुत सारे पार्टी वहां होते थे, लोग जमा होते थे, गैदर होते थे, मक्के के लोग मिलकर शराब पीते थे, वैसी जगह क्लब, ऐसे से वो जमाने का क्लब था। तो वैसे इसमें ये सारे बड़े गमगीन हालात में जमा हुए कि मुसलमान मक्का छोड़कर मदीना जा रहे हैं और वहां बड़ी ताकत उनकी जमा हो जाएगी, फिर मक्के पर हमला करेंगे, हमारी सारी चीजें खत्म हो जाएंगी, तो इसके लिए कुछ करना चाहिए। और दूसरा ये कि हम जब शाम तिजारत के लिए जाते हैं तो मदीने से होकर जाते हैं, अब मदीने में मुसलमानों की ताकत हो गई, हुकूमत गन में बन गई, तो हम खतरे में पड़ जाएंगे। तो जाहिर है मक्के के लोगों ने जो सोचा बिल्कुल सही था। तो इसके लिए उन्होंने तकरीबन एक डेट इन्होंने लिखा है
कि जुमेरात का वो दिन था, उस दिन में तकरीबन पूरे उस जगह जमा हुए कि कैसे इस मौके से निपटा जाए। और जमा होने वालों में जो बड़े बड़े लोग थे उसमें एक बड़ा आदमी कौन कौन रहा होगा? अबू जहल। नहीं, उन्हें तो उसके बगैर तो नहीं होगा, वो था जुबैर बिन मुतइम, यानी हर कबीले से एक बड़ा बड़ा आदमी पूरे जमा हुए। कैसे इस चीज को हम फेस करें? तो सारे लोग आ गए। सारे लोग आने के बाद एक शेख आए वहां, बड़े शेख, दरवाजे से अंदर आए। वो शेख को कौन भी पहचानता नहीं, वो शेख ऐसे थे उनको कौन भी पहचानता नहीं। तो शेख भी कैसा बड़ा अबा पहले को बुड्ढे बुजुर्ग देखने में ऐसे लग रहे थे, हमेशा शहरों पर कभी भी नहीं जाना। हाँ, क्या की सेटअप देख को, क्या की नो बड़े अल्लाह वाले दिखते हैं, हरगिज नहीं। अल्लाह वाले आदमी जाहिर हो सकता है, अब आप कोई भी बड़ा जुब्बा खुब्बा डाल ले और भी कर ले, हम जब तक उसका अकीदा हमको जाहिर ना हो हम उसे कैसे मानेंगे, मालूम कि सही अकीदे वाला है। तो ये साहब दरवाजे पर आकर ठहर गए, बड़े शेख जुब्बा गिब्बा पहन के। लोगों ने कहा कि ये कौन शेख हैं, लोगों को भी नहीं मालूम कि नए साहब कहीं से आए हैं। तो इबलीस उस शक्ल में आया था, ये कौन था? ये इबलीस था। देखा तो मालूम हुआ कि जरे शेख ऐसे भी रहते हैं, लोगों में फितना डालना, क्या तुम एक नहीं या शोशा छोड़ना, मशहूर होने के लिए क्या करना, एक तो किसी को गाली देना, या तो नहीं मालूम सो कौन सा तुम एक नई चीज लाना, लोग हम हाँ उनको बड़ा इलम्बा उन्हों नहीं मालूम नहीं सो बात बोल देंगे दोनों, क्या बोलेंगे, मैं क्या बोलूंगा, कुरान में जो है वो बोलूंगा, हदीफ में जो है बोलूंगा। अगर कोई शख्स ऐसी बातें लाता है खामखा किसी को गाली दे के छेड़ेगा। ऐसी सारी बातें बोलकर कौम को और तफरुखे में डालना है, कौम को फिरका बंदियों में बांटना है और इख्तिलाफ और इंतिशार पैदा करना है, इसकी कोई जरूरत अब नहीं है, अब इसकी जरूरत नहीं। तो ये जो इबलीस था उसने अपना इंट्रोड्यूस करा, बोला कि अहले नजद, अहले नजद का ये शेख, मैंने सुना कि आप लोग एक अच्छे मकसद के लिए जमा हो रहे हैं तो मैं भी आ गया, तो मैं भी आपको एक एडवाइस दूं, अच्छा मशवरा दूं। तो अब सारे लोग जब बैठ गए तो एक एक ने एक एक मशवरा दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसा निपटा जाए। तो एक ने, अबुल अस्वद ने कहा कि हम ऐसा करते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तड़ी पार कर देते हैं, मक्के से क्या करेंगे हम निकाल देंगे, हाँ यहां से क्या करेंगे हम मक्के से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल देंगे। तो अब हमको उससे कोई वास्ता नहीं कि वो कहां जाते हैं क्या रहते हैं, मक्के से तो निकाल देंगे, हमारा मामला ठीक हो जाएगा। लेकिन फौरन वो शेख आए नहीं, नजदी शेख, वो इबलीस। इबलीस क्या बोला मालूम, ये राय सब मुनासिब नहीं भाई, आप वो आप समझते हैं कि ये जो मोहम्मद हैं उनकी बातों में कितनी मिठास है, अगर यहां से चले जाएंगे तो जहां भी जाएंगे लोगों का जीत दिल जीत लेंगे, वहां एक टीम बना लेंगे, तो किसी भी अरब कबीले को अपना ये बना लेंगे, वहां अपनी हुकूमत ये कर लेंगे। अच्छा, ये तो कैंसिल हो गया, ये राय खत्म होगी। वहां एक शायर था अबुल बुख्तरी, उसने कहा कि चलो हम ऐसा करते हैं कि अल्लाह के नबी को यानी मोहम्मद को बेड़ियों में जगड़ कर किसी जेल में डाल देते हैं, मक्के में किसी जेल खाने में डाल देते हैं, बाहर से दरवाजा बंद कर दो, अब वो अंदर मौत का इंतजार करें, जैसे इससे पहले शायरों के साथ हो चुका है, जुहैर नाबिका वगैरह। अब फिर इबलीस बोला नहीं भाई, ये भी मुनासिब नहीं, ये भी मुनासिब नहीं है, अगर तुमने इसे कैद कर दिया तो उसकी खबर बंद दरवाजों से निकलकर उसके जो दोस्त हैं वहां तक पहुंचेगी, वो लोग आकर तुम्हारे कब्जे से उसे छुड़ा के ले जाएंगे, तो ये मशवरा भी नहीं होगा और उसकी तादाद बढ़ेगी। एक तीसरी तस्वीर, अब अबू जहल की बारी आई, अबू जहल मशवरा देना, अबू जहल ने मशवरा दिया। तो अबू जहल ने मशवरा क्या दिया, मेरी राय है कि हर कबीले से ट्राइब से एक एक ताकतवर आदमी जो तलवार चलाना अच्छा जानता हो उसको हम तैयार करें, जो
حسب نسب سب میں مضبوط ہو اور ہم سب محمد کے گھر کی طرف جائیں اور سارے ایک ہی مرتبہ تلوار سے مار کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں. جب ہم ایسا کریں گے تو محمد کے خاندان والوں کو ہم سے بدلہ لینے کی ہمت نہیں ہوگی. ایک ہے تو بدلہ لیں گے, پورے قبیلے کے لوگ مارے تو کیسا بدلہ لیں گے. تو جیسے ہی ابو جہل نے یہ بات کہی فوراً وہ ابلیس جو تھا شیخ اس نے کیا کہا, بات یہ ہے, انہوں بولے دیکھو یہ صحیح بات, دیکھا شیطان تو اکثر شیطانی انسان ہوتے ہیں, بہت سارے میٹنگوں میں بہت ساری جگہ یہ ایسے شیطانی انسان ہوتے ہیں, سب ایک بات بولیں گے تو ان الگ ہی بولیں گے, ان کی دنیا چلک رہتی ہے. تو ایسے وقت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا چاہیے. تو جیسے ہی ابو جہل نے کہا تو یہ جو نجدی تھا ابلیس اس نے کہا اگر کوئی تجویز اور رائے ہو سکتی ہے تو یہ ہے, یہ صحیح رائے ہے, باقی سب ہے باقی سارے رائے غلط ہیں. اس کے بعد سارے پارلیمان میں اس میں یہ طے کر لیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جان سے مار دینا ہے. سبحان اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس مقصد کے لیے آئے تھے؟ مکے والوں نے مشورہ کر لیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم قتل کر دیں گے. تو جب مکے والوں نے طے کر لیا تو جبریل علیہ السلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا کہ اللہ کے نبی مکے والوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ آپ کو جان سے مار دیں گے اور اللہ نے آپ کو یہاں سے نکلنے کی اجازت دے دی ہے, آپ مکے سے نکل جائیں, اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ آج کی رات آپ بستر پر نہیں گزاریں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ آ گیا. اب رات آنے والی ہے, صبح صبح جبریل نے بتایا دوپہر کا وقت ہے, خوب دوپہر کا وقت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر پر ڈھاٹا باندھے ہوئے باہر نکلے ہیں. ویسے وقت میں اللہ کے نبی نکلتے نہیں تھے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گھر کی طرف نکلے ہیں, کھڑکی سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گھر والوں نے دیکھا, ان کی بیوی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو کہیں کہ ایسے وقت میں اللہ کے نبی نکلے ہیں کبھی آتے نہیں ہیں, شاید کوئی ضرور کام ہوگا, امپورٹنٹ کام ہوگا, اللہ کے نبی گھر سے باہر دوپہر کے وقت نکلے. سیدھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے, اجازت مانگی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. مسئلہ سمجھ میں آتا ہے کہ جب بھی کسی کے گھر جائیں پہلے کیا کریں, اجازت لیں, گھر کے باہر دروازے کے باہر کھڑے ہو کر اجازت لیں. تو اجازت ملتی ہے تو جائیں, نہیں ملتی ہے تو نہیں جائیں. بعض لوگ گاڑی دیکھتے چپل دیکھتے, ارے سب بھی آج نا بھائی گاڑی ہے چپل ہے آمدنی ہے نا, تمہیں نہیں بولتے نا, ارے رہے ہو لیکن آپ کو اگر اجازت نہیں ہے تو آپ کیا کریں, واپس چلے جائیں. بہرحال الگ الگ ہوتے ہیں, قرض دار آتا ہے تو اس کے آنے کا وقت الگ ہوتا ہے, لیکن یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, کسی گھر پہنچے ہیں تو کہا کہ اجازت طلب کی, اجازت دی گئی, اندر داخل ہوئے تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ جو لوگ بھی یہاں ہیں ان کو نکال دو, یعنی ان کو ذرا دور کر دو, ایک اہم بات مجھے آپ سے بتانی. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صرف آپ کے گھر والے ہیں, ام المؤمنین عائشہ ہیں اور کچھ کوئی نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا کہ اللہ نے مجھے اجازت دے دی ہے کہ میں مکہ چھوڑ کر مدینے کی طرف روانہ ہو جاؤں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے طے کر لیا. ادھر شام ہو رہی ہے, دھیرے دھیرے رات کا اندھیرا پھیل رہا ہے, مکے کے کافر اپنی تلواریں تیز کر رہے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی منصوبہ بندی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اللہ کے نبی کو قتل کرنے کے لیے جو آدمی وہاں طے ہوئے ہیں, مکمل 10 تلواریں رحمت للعالمین کی جسم اتھر پر پڑنے کے لیے تیز ہو رہی ہیں. ابو جہل بن حشام بھی ہے, عقبہ بن ابی معیط بھی ہے, امیہ بن خلف, طعیمہ بن عدی, ابی بن خلف, حکم بن عاص, نظر بن حارث, زمعہ بن الاسود, ابو لہب, نبیہ بن الحجاج, یہ سارے کے سارے تلواروں سے لیس ہیں. اور رات تاریک ہو گئی تو لوگوں نے گھات لگا کر بیٹھ گئے کہ اب
हम लोग इंतजार करेंगे सुबह सहर जब गहरी नींद हो जाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम कत्ल कर देंगे। कहते हैं और साथ साथ अबू जहल मजाक भी करने लगा, हाँ अब वक्त आ गया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कहते हैं ईमान लाने वालों को जन्नत मिलेगी, अब हम उसको कत्ल कर देंगे, इस तरह का मजाक करने लगा। और अब कत्ल के लिए जो वक्त उन्होंने तय किया था मिडनाइट, आधी रात का वक्त, आधी रात का वक्त इस रात हम, और ये लोग जाग कर गुजार रहे थे, लेकिन जमीन और आसमान की सल्तनत किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। अल्लाह जो चाहता है वो होता है, अल्लाह जिसे बचाना चाहता है कोई उसे मार नहीं सकता, अल्लाह जिसे मारना चाहता है कोई उसे बचा नहीं सकता। अल्लाह ताला ने इस मौके पर वो काम किया जिसमें अल्लाह ताला ने आयत में फरमाया وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ। उन्होंने मकर किया, अल्लाह ने मकर किया, अल्लाह बेहतरीन मकर करने वाला, मकर ट्रैप। तो अल्लाह ताला के लिए सिर्फ मकर का लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर सकते, किसी और के बदले में आप बोल सकते हैं उन्होंने मकर किया इसलिए अल्लाह ने मकर किया ऐसा, लेकिन अल्लाह मकर करता है ऐसा नहीं बोल सकते, इसलिए कि मकर एक गलत बात है, वो अल्लाह के लिए जोड़ा नहीं जा सकता है। लेकिन कुरान ने जब जिक्र किया है तो एक दूसरे के मुकाबिल में जिक्र किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने प्लान बनाया, मनसूबाबंदी की। हमेशा मैं अपने लोगों से कहता हूँ अल्लाह पर तवक्कुल अपनी जगह है, मनसूबाबंदी प्लानिंग ये अपनी जगह है, बगैर प्लान और मनसूबाबंदी के अल्लाहु अकबर नारे तकबीर ये ऐसा सब नहीं होना, ये अपनी जगह है। आप हर चीज पूरी यानी बिल्कुल प्लानिंग के साथ मनसूबाबंदी के साथ करेंगे तभी कामयाब हो सकेंगे। आज हम मुसलमान रोते हैं कि कैसे कैसे हालात आए हैं, इन हालात की 10-20 साल पहले मनसूबाबंदी की गई, उन्होंने इस सारी प्लानिंग की तब जाकर ये चीज उनको नजर आ रही है जो हमको नजर नहीं आ रही। तो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया जब रात का अंधेरा फैल गया तो कहा कि तुम ऐसा करो मेरे बिस्तर पर लेट जाओ। मैं सारे नौजवानों से कहूंगा कि अल्लाह के नबी का हुक्म देखिए, हजरत अली को भी मालूम है कि उस बिस्तर पर जो सोएगा वो कत्ल होगा, वो बिस्तर नहीं था कत्लगाह थी, इसलिए कि 10 तलवारें उस बिस्तर पर सोने वाले पर पड़ेंगी। और साथ साथ अल्लाह के नबी ने कहा कि सो जरूर मेरे बिस्तर पर, मेरी चादर लपेट के सो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सब्ज हजरमी हजरमौत यमन का यमन की बनी हुई चादर है, उस चादर को अपने जिस्म पर डाल कर सो। और साथ साथ अल्लाह के नबी को मालूम था, हो सकता हजरत अली थोड़ा दिल में ये तसव्वुर लाए ये चादर पहन के इस बिस्तर पर सोऊंगा तो तलवारें मेरे ही ऊपर पड़ेंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ साथ कह दिया कि वो लोग तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, अल्लाह के नबी ने गारंटी भी दे दी। देखा ये अल्लाह के नबी की सदाकत है, अल्लाह के नबी की सदाकत है, आदमी को इतना पक्का यकीन होना चाहिए। आप मेरे जितने नौजवान बच्चे हैं थोड़ा तसव्वुर करके देखिए, 10 तलवारें बाहर चमकदार तलवारें हैं और हजरत अली को हुक्म हो रहा है कि मेरे बिछोने पर मेरे बिस्तर पर आप सो जाओ और साथ साथ मेरी चादर लपेट कर सो जाओ, और उनको इनकार की मजाल नहीं है और उनको यकीन भी है कि नबी ने कह दिया कि उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, पहुंचेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर से बाहर आए, देखा कि सारे मुश्रिकीन हैं, और एक मुट्ठी मिट्टी लिया और उस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारों के सरों पर डाल दी, जिस जिसके सर पर वो मिट्टी वो रेत पड़ी अल्लाह ने उनकी निगाहें पकड़ ली। अल्लाह के नबी उनके सामने से गुजर रहे थे लेकिन वो लोग देख नहीं पा रहे थे। उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह यासीन की आयत तिलावत कर रहे थे वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दं व
وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ, वो लोग देख नहीं पा रहे थे ये. तो बहुत सारे लोग बोलते हैं अच्छा ये आयत पढ़े तो हमें कहाँ है तो पढ़ ले जाएगी, किसी से बचना है, हाँ इम्तिहान हाल में कॉपी मारना है, वो इम्तिहान को चेक करता ना, क्या बोलते हैं इन्वेस्टलेट, क्या बोलते हाँ उन्हें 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 भी नहीं देखेंगे हम ना, हमें दिख डाल सकते हैं. ऐसा सब नहीं होता है, ऐसा सब नहीं होता है. ये सिर्फ वो आयत थी उस वक्त के लिए जो अल्लाह के नबी से पढ़ा. अगर वो किसी को ये दूसरी चीज में इस्तेमाल करने के लिए हीला बनाना चाहता है तो वो गलत है, वो गलत है, उसको हीले के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا, लेकिन हर आयत की तासीर है, हर आयत की तासीर है. सेम ऐसी ही कोई पोजीशन आ जाए जालिमों से जाबिरों से बचने के लिए, अगर कोई आयत पढ़ता है तो हो सकता है अल्लाह ताला उसे बचा कर वहां से निकाल दे, ऐसा हो सकता है. हर आयत की तासीर होती है. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا, इस मौके पर कोई भी मुशरिक बाकी न बचा जिसके सर पर आपने मिट्टी न डाली हो. अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर तशरीफ ले गए और फिर अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु के मकान की खिड़की से दोनों हजरात रात ही रात वहां चंद मैल दूर गारे सौर है, आपने आप लोग गए होंगे, मैं भी गया हूं, नहीं हम लोग गारे सौर तक नहीं, गारे हिरा तो गए, गारे सौर बहुत ऊपर है, बहुत ऊपर है, हम तो जा नहीं सके, लेकिन गारे सौर ये दोनों वहां पहुंचे गारे सौर में. अब यहां जो लोग हैं घर में इंतजार में हैं, किस वक्त का इंतजार है, आधी रात का, आधी रात कब आएगी इंतजार कर रहे हैं. लेकिन थोड़ी देर पहले कोई एक अनजाना आदमी वहां आया और सारे लोग बैठे हुए हैं इंतजार कर रहे हैं, उनसे पूछा कि किसका इंतजार है, बोला कि हम इस मौके से यहां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि वो बाहर निकलेंगे या टाइम हो जाएगा हम उनको कत्ल कर देंगे. तो उस आदमी ने कहा, अनजाना आदमी, अरे अभी अभी तो यहां से निकले हैं, तुमको मालूम भी नहीं हुआ. तो उन्होंने कहा तो हमने तो उनको नहीं देखा, देखा तो सबके सर पर मिट्टी थी, मिट्टी साफ करते हुए उठे, लेकिन साथ साथ उन्होंने क्या किया, दरवाजा झांक कर देखा. जैसे ही दरवाजे से झांका, अल्लाह के नबी के बिस्तर पर वो कंबल ओढ़े सो रहे हैं. अरे कैसी बातें करते हो, देखो तो वो तो सो रहे हैं, वो तो वहां सो रहे हैं, ये तो मोहम्मद सोए पड़े हैं, उनके ऊपर उनकी चादर मौजूद है, वो उनके ऊपर वो हजरा मौत की वो सब चादर मौजूद है. तो बोला कि नहीं हम लोग यहीं बैठे रहेंगे सुबह तक, बोला बैठो, सुबह तक बैठे रहे. उधर सुबह हुई तो उस बिस्तर से उठे तो वो हजरत अली थे, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु उठे. अब सबके हाथों के तोते उड़ गए, बोले अरे ये क्या हुआ, सारी रात हम जागे और ऐसे हो गया. तो अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से उन्होंने पूछा कि अली मोहम्मद किधर है, बोला कि मुझे नहीं मालूम, सीधी सीधी बात थी. और खुद हजरत अली को भी मालूम नहीं था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किधर गए, किसी को नहीं बताया. तो इसीलिए बोलते हैं कि अगर आप किसी भी मामले को कॉन्फिडेंशियल रखते हैं तो अल्लाह की मदद उसमें आती है. अगर आप कोई भी मामला है, बच्चे के रिश्ते का मामला है, हज का मामला है, और हज आपका बहुत सारे हैं, मैं हज पे जाता हूँ, मैं हज पे जाता हूँ, ऐसा साहब भाई जाते हैं तो अल्लाह की मदद आपके साथ रहे. तो बहुत सारे मामलों को कैसे रखना चाहिए, भेद में रखना चाहिए, अल्लाह ताला की मदद उसमें शामिल होती है. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को नहीं बताया. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 20/7/27 सफर का महीना था और नबुवत का 14वां साल था और सितंबर 13 के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से निकले, अपने घर से निकले. और अबू बकर, ये डेट आप याद रखें, सितंबर 13 को निकले हैं यहां से, कहां से, मक्के से. अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर पहुंचे और वहां से फजर होने से पहले पहले निकल गए. और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि कुरैश तलाशेंगे, ऐसा नहीं होगा कि छोड़ देंगे, तलाशेंगे. तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ता बदल कर, जो रास्ता आम जाता था वो रास्ता छोड़ा और
कोई 5 मील का फासला तय करके गारे थौर में पना लिया, और ये निहायत बुलंद पुरपेश और मुश्किल चढ़ाई वाला पहाड़ है, गारे थौर का जो ये है हम नहीं चढ़ सकते, इसलिए हमने भी छोड़ दिया, बोला हमारे पास हिम्मत नहीं थी। तो गारे थौर तो चल जा सकता है, गारे हिरा चल जा सकता है, गारे थौर पर जाना जरा मुश्किल है। तो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां चढ़े, जरा गौर से सुने कैसी हालत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चढ़ रहे हैं पहाड़ पर, बकसरत पत्थर हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव मुबारक जख्मी हो रहे हैं, पांव से खून टपक रहा है, अल्लाह के नबी चढ़ रहे हैं। कहा जाता है कि आप ये कदमों के निशान पढ़ेंगे, निशान कदमों के निशान देखकर वो फॉलो करेंगे, उंगलियों पर चल रहे थे, किस पर चल रहे थे, कदम पर नहीं चल रहे थे, उंगलियों पर चल रहे थे गारे सौर तक पहुंचने के लिए। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उठा लिया, कंधे पर उठा लिया और दौड़ते हुए पहाड़ की चोटी पर चढ़े। अल्लाहु अकबर। इसीलिए वो अबू बकर हैं जिनको जन्नत के 8 दरवाजे से पुकारा जाएगा। अकेला आदमी आज भी इतनी दौलत की, इतनी तरक्की के बाद आज भी गारे थौर चढ़ना मुश्किल है, उस हालत में जबकि अंधेरा है और पैर जख्मी हो रहे हैं, लेकिन अबू बकर ने किसे उठाया हुआ है, सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी को उठाया हुआ है। लोग पूछते हैं, लोगों से पूछ, किसी ने पूछा अल्लाह के नबी औरतों में सबसे ज्यादा आपका महबूब कौन है, तो नबी ने क्या जवाब दिया, उम्मुल मोमिनीन आयशा। मर्दों में कौन है, तो कहा कि उसका बाप अबू बकर। पूछने वाले ने कहा कि अब मैं ऐसा पूछते जाता हूं, मेरा नाम कबाता मालूम, इसे पूछना छोड़ दिया। तो कहा कि दोनों ऐसे थे, इसीलिए कहा कि सारे दरवाजे बंद कर दिए सिवे इल्ला खौखतु अबी बकर, अबू बकर के घर का दरवाजा खुला रखा, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। यही वो अबू बकर हैं जिनके लिए कहा कि मैं बीमार हूं, मेरे मुसल्ले पे खड़ेगा तो कौन खड़ेगा, अबू बकर खड़ेगा। 17 नमाजें नबी की जिंदगी में अबू बकर ने पढ़ाई। औरतों ने कहा अल्लाह के नबी अबू बकर बक्का रजुलुम बक्का, बहुत रोने वाले हैं, आपके मुसल्ले पे खड़ के नमाज नहीं पढ़ा सकेंगे। अल्लाह के नबी ने कहा कि तुम ऐसी औरतें हो जो यूसुफ के जमाने की औरतें हैं, मैंने कह दिया कि अबू बकर ही पढ़ाएगा तो अबू बकर ही पढ़ाएंगे, रज़ी अल्लाहु अन्हुम वारदा। ये अबू बकर हैं, कांधे पर उठाए दौड़ रहे हैं, कहां दौड़ रहे हैं, पहाड़ पर, पहाड़ पर दौड़ रहे हैं, और चोटी पर गार पर पहुंचे। कौन सा गार था, वो गारे थौर। और गारे थौर पर जब पहुंचे तो अबू बकर रजी अल्लाह ताला उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी पहले मैं दाखिल होता हूं, गार तो गार होता है, कीड़े मकोड़े सांप बिच्छू होते हैं, मैं पहले अंदर साफ कर लेता हूं फिर आपको ले जाता हूं। तो कहते हैं गार को साफ किया, उसमें चंद सुराख थे, कपड़े फाड़े, सारे सुराख कपड़ों से बंद कर दिए, एक दो सुराख थे, बोला कि कोई बात नहीं उसे छोड़ देंगे, और वहां अपने पैर की उंगलियां रख दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल थक गए थे, पैरों से खून रिस रहा था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर के पैर पर सर रखकर लेट गए, और जिन उंगलियों में अबू बकर ने अपनी, जिन सुराखों में अबू बकर ने अपनी उंगलियां रखी थी उसमें से किसी जहरीले कीड़े ने उनको डस लिया। अब पैर हिला नहीं सकते हैं, पैर हरकत देंगे तो नबी को डिस्टर्ब होगा, आप जाग जाएंगे, और दर्द भी काबिले बर्दाश्त नहीं, जहरीले कीड़े ने कतर लिया है, दर्द भी हो रहा है, इस दर्द की शिद्दत इतनी है कि अबू बकर जैसे अबू बकर के आंखों से आंसू आ गए, और वो आंसू जब अल्लाह के नबी के चेहरे मुबारक पर पड़े हैं तो नबी बेदार हो गए, बोले कि अबू बकर क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो, बोला कि अल्लाह के नबी मुझे किसी कीड़े ने काट लिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उस जगह अपना लुआब लगाया, थूक लगाया, अल्लाह ताला ने उनको शफा दे दिया, शिफा दे दिया जिसे कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर इसी गारे थौर में 3 रातें जुमा हफ्ता इतवार छुप कर गुजारी। आज जो जुमा है
आज की रात, फिर हफ्ते की रात, तीन रातें। मंशा यह था कि यहाँ छुपे रहें ताकि बाहर हलचल खत्म हो जाए, ढूंढने की जो कोशिश है खत्म हो जाए, ये लोग यहाँ छुपे रहें। तीन रातें वहाँ छुपे हुए हैं और तीन रात जब रहेंगे तो खाना पानी भी चाहिए। तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे अब्दुल्लाह भी साथ वहीं गुजारते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बयान है कि वो गहरी सोच के मालिक थे, तो कहते थे कि शहर की तारीकी में उन दोनों हजरात के पास चले जाते और सुबह सुबह मक्के में पहुंच जाते, और मक्के वाले समझते कि अब्दुल्लाह यही मक्के ही में थे, और यहाँ जो भी बातें होती ले जाकर फिर गार में पहुंचाते कि मक्के में लोग ऐसे ऐसे प्लानिंग कर रहे हैं, सारी सारी ऐसी बातें होती हैं। और अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के एक नौकर थे आमिर बिन फुहैरा। आमिर बिन फुहैरा वो बकरियां चराया करते थे, और अब्दुल्लाह जो गार से मक्के तक आते थे उनके पैरों के निशानात पड़ते थे, तो पहले अब्दुल्लाह जाते थे, बाद में ये बकरियां लेकर आते थे, तो ये बकरियों के निशान से पैरों के निशान बढ़ जाते थे। देखा आपने, शायद आज के ज़माने का जो सिस्टम है इंक्वायरी का, ये भी इतना तरक्की याफ्ता ना हो जैसे उन लोगों ने उस ज़माने में किया। और ये बकरियां जो लेकर आते थे आमिर बिन फुहैरा, इन्हीं बकरियों का दूध ये लोग पीते थे तीन दिन तक। बस वो ज़माने में ये सब था, मंदी, बिरयानी, ये सब था, बकरियों का दूध ही मिलता था, वही उनके लिए सब कुछ था, वही खाते और पीते थे। तो वो कहा कि वो वास वो बकरियों का, कहते हैं कि तीनों रात यही किया, लेकिन इधर मक्के के जो लोग थे वो लोग इतने तलमला उठे, परेशान उठे, इतनी मंसूबा बंदी के बावजूद ये दोनों कैसे हाथ से निकल गए। तो कहते हैं उन पर जुनून तारी हो गया। पहले उन्होंने हजरत अली को पकड़ा रज़ी अल्लाहु अन्हु, मारते हुए उनको काबतुल्लाह तक ले गए, लेकिन कोई बात समझ में नहीं आई, उनको छोड़ दिया। तो उसके बाद वो सीधे अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के घर गए। मैं सारी माओं और बहनों से कहता हूँ कि औरत का मतलब ये नहीं है कि बस शादी हुई, जिंदगी भर किचन में, उसके बाद उम्र हो गई, ऐसा नहीं। औरत का मतलब है कि जहाँ अल्लाह ताला अल उम्मु मदरसा, औरत मदरसा होती है, बच्चों की देखभाल उसकी जिम्मे होती है। बाप तो थोड़ी देर घर में रहता है फिर वो बाहर आ जाता है, लेकिन बच्चों पर ज़्यादा असर माँ का पड़ता है, माँ की जिम्मेदारी होती है, लेकिन बाप का डर भी होना चाहिए। तो यहाँ इस खातून की देखिए कैसी कैसी कुर्बानियाँ खातून की हैं, औरतों की हैं। अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हा, वहाँ अबू जहल अस्मा बिनते अबी बकर अबू बकर के घर आया है, दरवाज़ा खटखटाता है, अस्मा ये कौन है? उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहन है, लेकिन दोनों की माँ अलग अलग है, उम्मुल मोमिनीन आयशा की अलग, अस्मा की अलग। तो कहते हैं तो उम्मुल मोमिनीन पहले अस्मा से पूछा, बड़ी वही थी घर की, पूछा कि तुम्हारा बाप कहाँ है? अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में पूछा, तो अस्मा ने कहा कि अल्लाह की कसम मुझे नहीं मालूम, हकीकत में उनको मालूम नहीं था, मुझे नहीं मालूम कि मेरे अब्बा कहाँ हैं। तो गौर से सुनिए, आप लोग भी सुनिए, मेरी माए बहनें भी सुने। इस जवाब पर कमबख्त अबू जहल ने, कमबख्त अबू जहल ने इस जोर से थप्पड़ मारा, कैसे? इस जोर से उसने थप्पड़ मारा चेहरे पर, अस्मा के चेहरे पर, कि उनके कान की बाली गिर गई। समझ में आया आपको? कान की बाली जो कान में डाली जाती है, उस थप्पड़ के जोर से क्या हो गई? वो कान की बाली निकल गई। ये बताना चाहते कितना जोरदार थप्पड़ था। ये अस्मा बिनते अबी बकर हैं, इनकी जिंदगी बहुत बहुत अच्छी, ये सबक आमोज है। मैं मेरी माँ और बहनों से कहूँगा कि आप इनकी पूरी जिंदगी पढ़ें, अस्मा बिनते अबी बकर पूरी जिंदगी, अपने बेटे की शहादत तक। जब उनके बेटे को अस्मा बिनते अबी बकर, जब उनके बेटे कौन, अस्मा बिनते अबी बकर के बेटे कौन, अस्मा बिनते अबी बकर के बेटे कौन, या अल्लाह, बड़े लोग, बड़े लोग, अस्मा बिनते अबी बकर के बेटे कौन है? अब तक ये औरतों में होता तो अब तक बोल लिए होते वो लोग। अब्दुल्ला बिन जुबैर कौन है? अब
عبداللہ بن زبیر. عبداللہ بن زبیر مکے کے گورنر رہے, مکے کی خلافت ان کے ہاتھ میں تھی. ہاں تو ان کو پھانسی پر چڑھا کر اوپر لٹکا دیا گیا. تو اسماء بنت ابی بکر نے کہا کہ حجاج بن یوسف سے اس زمانے میں کہا کہ میں نے دیکھا ہے ہاں کہ میرا بیٹا ابھی لٹک رہا ہے, میرے بیٹے کا ابھی سواری سے اترنے کا وقت نہیں آیا. تو یہ اسماء بنت ابی بکر ہیں جن کی زندگی میں بہت سارے سبق ہیں, تو آپ سنیں پڑھیں تاکہ آپ کے اندر وہ یہ پیدا ہو کہ کیسے اسلام کی کیسے کیسے خدمات انہوں نے کی. تو اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے کان کی بالی گر گئی. اس کے بعد انہوں نے ایک اور ہنگامی اجلاس کیا مکے والوں نے, اور یہ اعلان کیا کہ جو کوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر ان دونوں میں سے کسی کو زندہ یا مردہ لائے گا 100 اونٹ اسے انعام دیا جائے گا. دیکھا اسلام کو ختم کرنے کے لیے اتنا دے سکتے ہیں, اسلام کو زندہ رہنے والوں کے لیے آپ کو کتنا دینا پڑے گا؟ ہاں مؤذنوں کو اماموں کو آپ کو کتنا دیں گے؟ 100 اونٹ صرف اسلام کو ختم کرنے پر مل رہا ہے. ہاں میں ایسے ظالموں کو بھی دیکھتا ہوں, اپنے بچے کو جو ان کے پیٹ کا بچہ ہے آؤ جی بیٹھو جی کھاؤ جی بولتے ہیں, امام کو امام آیا امام گیا کہتے ایسے ہی بولتے. امام صاحب جو ہوتے ہیں امام آیا گیا, ان کا بچہ آؤ جی اجی اجی بولیں گے, امام کو کیا بولیں گے؟ سبحان اللہ. ایسے لوگوں پر وہ امام جنازہ پڑھائے گا, کیا اس کے دل سے جنازے میں دعا نکلی؟ میں تو چاہ رہا ہوں اگر میں زندہ رہا تو ایسے لوگوں کی جنازہ میں نہیں پڑھاؤں گا, اور مجھ سے ہو سکے تو روکوں گا اپنوں کو ایسے ایسے منحوس آدمی کی جنازہ نہ پڑھائے جو علماء کی بے عزتی کرتا ہے, ہر کسی جنازہ پڑھانے کے لائق نہیں. تو اماموں کے ساتھ مؤذنوں کے ساتھ علماء کے ساتھ اگر اس طرح کا رویہ کرتا ہے, ان کے پیچھے نماز پڑھتے ہاں سبحان رب العلیٰ سبحان رب العظیم, ہاتھ اٹھا اٹھا کے دعا کرتے, اور پھر اماموں کے امام آیا امام گیا, انہیں امام ایسا بولا ویسا بولا, سبحان اللہ سبحان اللہ. العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں. تم نبی کا نام تو لیتے ہو نبی کے وارث کا خیال نہیں کرو گے تو تم کیا چیز تمہارے اندر ہے؟ اور اس میں تھوڑا بہت علماء کا بھی یہ ہوتا ہے, اور علماء کو بھی سمجھنا چاہیے کہ ایک آدمی غلط ہے تو دوسرا آدمی پھر فوراً وہ اس جگہ چلا جاتا ہے, تو وہ لوگ بھی تو اچھا ہے لوگ صبح اسی ٹائپ کے ہیں. تو اس میں علماء کا بھی خیال کرنا چاہیے کہ ایک آدمی جب اہل علم کی عزت نہیں کرتا ہے تو دوسروں بھی اسی پالیسی کو اس کے ساتھ اپنائے. انہوں نے اعلان کیا کیا کتنا انعام دیں گے؟ 100 اونٹ. بہت بڑا انعام تھا, بہت بڑا انعام تھا. اب سارے لوگ پہاڑوں میں وادیوں میں گھاٹیوں میں نکل گئے تلاشنے کے لیے. کسے تلاشنا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کو تلاشنا ہے. تو کہتے ہیں کہ تلاش کرتے کرتے کچھ لوگ قدموں کے نشانات لیتے لیتے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کے ساتھ غار میں تھا, سر اٹھایا تو کیا دیکھتا ہوں کہ مجھے لوگوں کے قدم نظر آئے. لوگ کہاں تک پہنچ گئے؟ غار ثور تک پہنچ گئے, قدموں کے قدم نظر آئے. میں نے کہا اللہ کے نبی اگر ان میں سے کوئی ایک بھی اپنے پیروں کی طرف دیکھ لے تو ہم ہی دیکھ لے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خاموش رہو. کیا کرو؟ خاموش رہو, خاموش رہو. ہم دو ہیں ہمارا تیسرا اللہ ہے, ہم دو ہیں ہمارا تیسرا اللہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ فرمائے, ما ظنک یا ابا بکر باثنین اللہ ثالثہما. ابو بکر تمہارا کیا خیال ہے ان دو آدمیوں کے بارے میں جن کا تیسرا کون ہے؟ اللہ. جن کا تیسرا کون ہے؟ اللہ. حقیقت میں ایک معجزہ تھا, وہاں تک پہنچ کر بھی وہ لوگ دیکھ نہیں سکے. بس اس کے بعد بہت ساری چیزیں آتی ہیں کہ وہ مکڑی جالا بنا ڈالا تھا, وہ گرگٹ کیا کی پھوک لگ تھا, ایسا کچھ اس سے ساری. لیکن یہاں انہوں نے
उसका जिक्र नहीं किया, उसकी सही क्या भी हमारे पास साबित नहीं है, वो वाकई सब चीज़ें नहीं। जब 3 दिन गुजर गए, गारे थौर में कितने दिन गुजरे? 3 दिन गुजरे। जब जस्तजू की आग बुझ गई, तलाश की तगोदो रुक गई, कौन भी कितने दिन तलाश करेंगे, 3 दिन 2 दिन तलाश खलास, उसके बाद रुक गए, तो मुसलसल दौड़ धूप बेनतीजा, कोई नतीजा नहीं निकला। तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने से निकलने का इरादा किया, यानी मक्के से निकलने का, मदीने की तरफ निकलने का इरादा किया। तो वहाँ एक उस वक्त एक आदमी थे अब्दुल्ला बिन उरैकत, उनका नाम क्या था, नाम कितना प्यारा है, लेकिन वो मुसलमान नहीं थे, अब्दुल्ला बिन उरैकत। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पहले ही एक व्यापार कर लिया था कि इस दिन इस वक्त फलां जगह इतने ऊँट लेकर तुम आ जाओगे। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला, पहले अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला उनसे डील कर लिया था, और वो काफिर थे। तो उस जमाने की काफिर को देखिए कितना बड़ा टास्क है, अगर 100 ऊँट मिल रहे थे, अगर चाहते तो अब्दुल्लाह गद्दारी कर सकते थे, अब्दुल्लाह बिन उरैकत गद्दारी कर सकते थे, लेकिन शायद उनके अंदर वो चीज़ अल्लाह ताला ने उनको महफूज रखा था। अब्दुल्लाह बिन उरैकत बिल्कुल सही टाइम पर मुसलमान नहीं थे, ऊँटनियाँ लेकर वहाँ पहुँच गए और दोनों सवारियाँ लेकर गारे तौर पर पहुँच गए। जब दो शुम्बा बोले तो कौन सा दिन, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, हाँ शुम्बा दो शुम्बा, मौलाना महफूज राम साहब का छमन, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इतवार पीर। अब ये कौन सा था, पीर के दिन। तो कहते हैं कि वहाँ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले हैं, रबीउल अव्वल चांद रात थी, 1 तारीख रबीउल अव्वल की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार से निकले हैं 16 सितंबर, गारे थौर से 16 सितंबर। तो अब्दुल्लाह बिन उरैकत जो सवारियाँ लेकर आया, तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अल्लाह के नबी 2 ऊँटनियाँ हैं, इसमें जो बेस्ट अच्छी ऊँटनी है आप ले लीजिए। तो अब अल्लाह के नबी से फरमाया कि मैं पे करूँगा, कीमत दे कर लूँगा। बहरकैफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से निकल कर चले। अब 2 ऊँटनियों पर बैठने के लिए कुछ साजो सामान भी चाहिए था, तो अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तोशा लेकर आई थी, तोशा लेकर आई, लेकिन जल्दी में तोशा बांधने के लिए कुछ भी नहीं था। तो अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने, वो ज़माने में औरतें कमर पट्टा बांधती थी, अभी तो कमर का जो बेल्ट गोल्ड का भी आता नहीं, बनते नहीं, वैसा वो ज़माने में कमर पट्टा बांधते थी। तो अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कमर पट्टा निकाला, 2 टुकड़े किया उसे और दोनों तोशे बांध दिए दोनों की। तो वो दिन था जब उनको लखब मिला ज़ातुन नताकैन, 2 कमर पट्टों वाली, तो वो लखब उनको मिला। कहते हैं कि वो 2 हिस्सों में फाड़ा उसे, एक तोशा लटका दिया और दूसरा कमर में बांध लिया, इसी वजह से उनका लखब ज़ातुन नताकैन पड़ गया। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ से निकले, और आमिर बिन फुहैरा, 2 लोग हैं, एक अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नौकर जो बकरियाँ चराते थे आमिर बिन फुहैरा, दूसरे जो गाइड थे रास्ता बताने वाले अब्दुल्लाह बिन उरैकत, जो ऊँट लाए थे, काफिर थे लेकिन वो गाइड थे, उनको सारे पहाड़ों का रास्ता मालूम था, घाटियों का रास्ता मालूम था, और बिल्कुल ऐसे रास्ते से वो ले गए काफिरों को पता भी नहीं चला, घुमा के जितने नाम यहाँ जिक्र किए आज भी वो मकामात मौजूद हैं। यमन की तरफ ले गए, फिर वहाँ से पलटाए और किसी को मालूम नहीं हुआ वो रास्ता, वैसे रास्ते से वो ले गए हैं। जैसे कहा कि लंबा रास्ता इन्होंने जिक्र किया है, जिसे मैं स्किप करके आगे बढ़ता हूँ। तो इस रास्ते में कुछ बातें पेश आईं, अब जब रास्ते से निकले हैं तो 2-3 वाकयात पेश आए हैं, इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम इसे देते हैं। ये वाकयात यानी बिल्कुल हिजरत का ये सफ़र है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर से ऊँटनियों पर निकले हैं, और ऐसा
پر خار راستہ ہے, کاٹوں والا راستہ ہے, عام راستہ نہیں ہے. یعنی جو عام راستے پر جائیں گے تو لوگ پہچان لیں گے, یعنی سارا عام راستہ ایویٹ کر کے چھوڑ کے ایسے راستے سے جا رہے ہیں اندر اندر کا راستہ ہے. تو اس راستے میں بہت ساری چیزیں پیش آئیں, اس کا انہوں نے ذکر کیا ہے. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم اس کو سنتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ ان پاک نفوس نے جو محنتیں جو قربانیاں دی ہیں اور اس دین کو ہم تک پہنچایا ہے, اللہ اس دین پر مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق دے. میں خاص کر نوجوانوں سے کہوں گا, چھوٹے بچوں سے بھی کہوں گا کہ بہت کم ٹائم ہمارے پاس باقی رہ گیا ہے, زیادہ سے زیادہ آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں, اللہ تعالیٰ کی قربت اختیار کرنے کی کوشش کریں. ماں اور بہنوں سے بھی میں کہوں گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف راغب ہوں. اللہ ہم سب کی نیکیوں کو قبول فرمائے, اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ جو تربیت ہم اس رمضان میں پاتے ہیں زندگی پر وہ تربیت ہمارے ساتھ باقی رہے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.